अभी तो काफी पीछे रह। तो भाई चेक करो भाई समुद्र। निकालो भाई। खतरनाक। जो कहते हैं ना एकदम ऊपर लेवल की भाई साउंड आ रही है इसके अंदर अभी। चेक करो भाई टॉप स्पीड एक्स्ट्रा पोविक। ओहो भाई रियलिटी में चेक करो भाई। खतरनाक इसके बाद भाई NS 200 भाई NS 200 है। बजाज है बस 200 तक ही सीमित है। उसके बाद भाई कसम से अगर NS की 400 से NS 200 तो आ रखी है, NS 400 की बात चल रही है। अगर वो आ गई तो भाई उसके अंदर एक्रा लग गया तो भाई तबाही होने वाली है भाई उसके साथ, तबाही। तो भाई थोड़ा और खींचते हैं इसको। जब ऐसे खींचता हूँ ना बाइक को बोल ही नहीं पाता लिटरली, क्योंकि भाई सारा फोकस ध्यान में रखना पड़ता है। आज थोड़ी पावर ज़्यादा हाथों में तो इसको भी अपने कंफर्ट होने में थोड़ा टाइम लगता ही है। सो अभी कंफर्ट तो है बट एयर कैसम जो आ रहा है ना इसके साथ एक्सीडेंट देते ही वो औसम है भाई, लिटरली भाई वो औसम है। वही बाइक है भाई जो मोरनी में मेरे कानों के सामने से जा रही थी ये, जिसको मैं फॉलो कर रहा था। मेरा एक्सीडेंट हुआ, आपने शायद देखी भी हो। अगर नहीं आई तो भाई यहाँ पे शो कर दूंगा, चेक कर लेना भाई इसको भी वीडियो में बाद में जाके, लेकिन ये पहले वीडियो देख लेना पूरी पूरी। क्या बात। पंप तो ही है, मेरे को पता है इसकी क्लच प्लेट का थोड़ा काम होने वाला है, लेकिन वही बात आती है ना भाई, अगर सही हाथों में सही चीज़ आती है तो भाई क्या दिक्कत है भाई, फिर तो भाई साइकिल भी उठा देते हैं लिटरली। औसम है भाई, औसम है, मज़ा आ गया लेकिन चला के जो मर्जी है। चलो भाई क्या बात है भाई। मौसम मेरे को लग रही है पानी की प्यास, और अब मैं पीने वाला हूँ कहीं पे रुक के पानी अच्छे वाला, वो भी
कोई है पानी वाला?